पता है बचपन से ना मैं पढ़ाई में ना वैसे तो इंटेलिजेंट हूँ, लेकिन ना मुझे मैथ्स सब्जेक्ट ना बिल्कुल भी नहीं पसंद। लिटरली मुझे नफरत है मैथ्स से, और मुझे एक भी उसका क्वेश्चन सॉल्व करना अच्छा नहीं लगता, और मैं उसमें इंटेलिजेंट भी नहीं हूँ यार, सीरियसली बताऊँ तो बचपन में ना जब भी क्लास में मैथ्स का टेस्ट होता था ना, तो मैं ऐसा ड्रामा करती थी कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है और मुझे चक्कर आ रहे हैं, फिर ना वो मुझे प्रिंसिपल ऑफिस में ले जाते थे और मैं वहाँ मस्त एसी में बैठ के चिल करती थी। तो ऐसा ना मैंने कई बार कर लिया था ना, तो प्रिंसिपल को डाउट हो गया और वो मम्मी को बुला के कहते कि आपकी बेटी को ना कुछ ज्यादा ही प्रॉब्लम है, इसे डॉक्टर वॉक्टर पे चेक करो। और मेरी चोरी पकड़ी गई और मुझे बहुत डांट पड़ी। वैसे आप कमेंट्स में बताना कि आपको सबसे गंदा सब्जेक्ट